मित्रों, आज आपकी जानकारी के लिए आपके पसंदीदा चैनल पर लेकर आए हैं अदरक। वर्षों से हर भारतीय रसोई में अदरक को इस्तेमाल में लाया जाता रहा है। वजह है इसका खास स्वाद। लेकिन आप जानते हैं कि भोजन में स्वाद लाने के साथ ही अदरक कई औषधीय गुणों से भी समृद्ध है। यही वजह है कि अदरक को कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। स्टाइल क्रेज के इस लेख में, जो कि पूजा कुमारी द्वारा लिखा गया है, हम आपको अदरक के औषधीय गुणों के साथ ही अदरक के फ़ायदे विस्तार से बताएंगे, ताकि आप अदरक खाने के फ़ायदे और बेहतर तरीके से समझ पाएँ। वहीं इसके पहले ये जान लेना भी ज़रूरी है कि अदरक का उपयोग केवल घरेलू उपचार के तौर पर किया जा सकता है। इसे बताई जाने वाली समस्याओं का इलाज न समझा जाए। किसी भी बीमारी का इलाज डॉक्टरी सलाह पर ही निर्भर करता है। अदरक खाने के अनेक फ़ायदे हैं, जो पाचन को मजबूत करता है, कैंसर से बचाव करता है, अल्जाइमर जो दिमाग से संबंधित तंत्रिका विकार में मददगार है, मतली व उल्टी में आराम पहुंचाता है, दर्द को कम करता है। महिलाओं में मासिक धर्म में अदरक बहुत ही लाभदायक है। माइग्रेन की समस्या को दूर करने में सहायक है। हृदय को स्वस्थ बनाए रखने में भी मदद करता है। कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। आर्थराइटिस जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है। डायबिटीज नियंत्रण में सहायक है। वजन को घटाने में मददगार है। प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इन्फेक्शन को कम करता है। त्वचा के लिए लाभकारी है। बालों को झड़ने से रोकता है। अदरक में बहुत से गुण हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि इसमें कुछ अवगुण भी हैं? इनसे आपको नुकसान भी हो सकता है। अदरक एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होती है और आप अदरक का इस्तेमाल अपने किचन में कई प्रकार से करते हैं। लेकिन अदरक का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं हो सकता। इसका ज़्यादा उपयोग आपके लिए साइड इफ़ेक्ट का कारण भी बन सकता है। अगर आप अदरक का ज़्यादा सेवन कर रहे हैं तो वो आपके लिए कई बीमारियों का खतरा भी पैदा कर सकती है। ये अदरक जो बहुत फ़ायदेमंद होती है, अगर इसकी मात्रा थोड़ी भी ज़्यादा हुई तो यह आपके सीने में जलन भी पैदा कर सकती है और पेट में गैसेज भी बना सकती है। इसलिए अदरक का इस्तेमाल थोड़ा सोच समझ कर करिए और ज़्यादा अदरक के इस्तेमाल से बचिए। अदरक के शुरुआती साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा गंभीर तो नहीं, मगर फिर भी डरावने ज़रूर हैं। अदरक के अधिक उपयोग से हार्ट बर्न, दस्त, डकार और पेट की कुछ परेशानियां खड़ी हो सकती हैं। हालांकि अदरक के फ़ायदों के मुकाबले में इसके नुकसान कम हैं। अदरक के सेवन से महिलाओं को मेंसेस के दौरान ज़्यादा ब्लीडिंग होने का खतरा होता है। अदरक की तासीर गर्म होती है और इसमें खून को पतला करने वाले तत्व होते हैं और अदरक के यही गुण पीरियड्स के दौरान महिलाओं के लिए बेहद घातक साबित हो सकते हैं। एक और ख़ास बात यह है कि अगर आपके गाल ब्लैडर में पथरी है तो आपको अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे में अदरक खाने से शरीर में डाइजेस्टिव जूसेस ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बनने लगते हैं, जो पथरी वाले मरीज की सेहत के लिए घातक भी हो सकते हैं। अदरक आँखों की एलर्जी का कारण भी बन सकती है। अगर आप ज़्यादा अदरक खाते हैं तो आपको आँखों के सूखेपन की समस्या भी हो सकती है। मित्रों, आप सभी ने इस महत्वपूर्ण जानकारी को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना व समझा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।